अगली बड़ी खबर का रुख करते राजस्थान जम्मू कश्मीर में भूकंप के झटके महसूस किए गए। राजस्थान के पाली में लोगों ने भूकंप के झटके महसूस किए। पाली में भूकंप की तीव्रता 3.7 मापी गई। और जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में भूकंप के झटके महसूस किए गए। किश्तवाड़ में भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर 3.2 रही। तो ये बड़ी खबर जहां पर कई क्षेत्र से भूकंप के झटके जहां महसूस किए गए। किश्तवाड़ में भूकंप के झटके महसूस किए जहां 3.2 तीव्रता रही है।